हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। ओ वाओ, ये क्या है? ये तो रोड है। ओ नो, ये क्या है? ये तो ट्रेन की पटरी है। ओ नो, ये क्या है? ये है ट्रेन, और ट्रेन को हमने चलाया है। वाओ, बहुत ही बढ़िया ट्रेन है। और यहाँ पर ये बीच में गड़ा हुआ क्या है? यहाँ तो बहुत सारे व्हीकल्स हैं। चलो हम इनको उखाड़ेंगे और देखते हैं इसके अंदर क्या है गड़ा हुआ। चलो इसको निकालो निकालो। वाओ, ये निकला हमारे पास क्रेन। वेरी नाइस। ओ वाह, ये निकली है बस। बहुत ही सारे टॉयस हैं जो कि जमीन के अंदर गाड़ दिए किसी ने। चलो सबको निकालेंगे। ओ वाह, ये निकला ट्रैक। वेरी नाइस। और हम देखेंगे क्या क्या है यहाँ पर गड़ा हुआ। वाह, और ये क्या है? चलो खुदाई करो इसकी। ओ वाह, ये निकली एक और क्रेन। वेरी नाइस। बहुत सारी क्रेन निकल रही है यहाँ पे, तो बहुत सारे टॉयस भी हैं। ओ वाह, ये क्या है? एक निकली और क्रेन। वेरी नाइस। और देखेंगे हम क्या क्या यहाँ पर गड़ा हुआ है। वाओ, ओ नो, ये क्या है? इसको देखते हैं। वाओ, ये निकली है मर्सिडीज फरारी। वेरी नाइस। बहुत सारे टॉयस हैं इसके अंदर दबे हुए, सबको निकालेंगे। वाओ, ओ नो, ये क्या है? सुपर वैन, व्हाइट कलर की कार है। वेरी नाइस। और ये है एरोप्लेन। वाओ, और देखते हैं खुदाई कर कर। यहाँ पर तो कुछ नहीं है। चलो खोदो खोदो, खुदाई करो करो करो। ओह वाह, ये निकली है बस, और बस भी निकाल लेते हैं। वेरी नाइस। और ये क्या है? ये तो क्रेन है। क्रेन तो बहुत सारी यहाँ पर निकल रही हैं। वेरी नाइस। चलो और देखते हैं इधर, और कुछ इसमें रह गया कि नहीं रह गया है। वाओ, ओ वाओ, ये हो गया खाली, पूरा ग्राउंड खाली हो चुका है। और ये क्या है? ये है भैंस। चलो भैंस को इधर खड़ा कर देंगे। वेरी नाइस। और इधर काऊ भी है। वाओ, ओ नो, बेबी डॉल। बेबी डॉल तो हंस रहा है। वाओ, ओ नो, तुम कहाँ पर बैठे हो? गाड़ी के ऊपर बैठे हो। चलो तुमको हम इधर बैठाएंगे। वाओ, यहाँ पर बैठ जाओ। वेरी नाइस। और ये क्या है? यहाँ तो जाम लगा हुआ है, पूरा रोड भरा हुआ है। कोई नहीं, अभी हम जाम को हटा देंगे। चलो पहले इसके अंदर मिट्टी भर लेते हैं, पूरी ट्राली को करते हैं फुल, और फिर हम ट्रैक्टर को लेकर चलेंगे। चलो चलो भरो इसको, पूरा फुल कर लेंगे, और फिर हम इसको लेकर जाएंगे। बहुत ही बढ़िया जगह पर लेकर जाएंगे इसको चलाकर। वाओ, चलो पूरा भर गया, इसको बराबर कर दो। अब चलो लेकर चलते हैं। चलो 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 चलो। वाओ, ओ नो, इधर तो रोड भी है। वेरी नाइस। और ये क्या है? ओ नो, ये क्या हुआ? यहाँ पर तो पटरी आ गई है। अब कैसे चढ़ेगा हमारा ट्रैक्टर? चलो चलो इसको चढ़ाएंगे। और ये किधर जा रहा है? चलो चलो पार कर लो ट्रेन की पटरी को। चलो चलो चलो। वाओ, ओ नो, ये तो खड़ा हो गया पटरी के ऊपर। चलो चलो चलो। वाओ, वेरी नाइस। चलो इसको फुल कर लो, मिट्टी गिर चुकी है, और मिट्टी भरो इसमें। वेरी नाइस। चलो चलो चलो। बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर ट्राली है, और ट्रैक्टर तो अगले से उठ रहा है क्योंकि ट्राली में हो गया है लोड। कोई नहीं, हम इसको घुमा लेंगे और फिर से चलाएंगे। वाओ, ओ नो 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 नो। चलो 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 चलो, तुम भी चलो, और हम इसको उतार लेंगे नीचे। वेरी नाइस। चलो यहीं पर खड़ा कर देते हैं ट्रैक्टर ट्राली को। और इधर क्या है? ये है कार, पुलिस कार है। चलो पुलिस कार को चलाएंगे। वेरी नाइस। चलो इसको आगे लेकर चलते हैं। ओ नो, यहाँ पटरी आ गई है, पटरी को क्रॉस करो। चलो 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 चलो। ओ नो, ये क्या हो रहा है? ये तो बैठती चली जा रही है कार। चलो इसको पीछे खींचो खींचो, ये तो अंदर घुसती चली जा रही है। नो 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 नो, बहुत ही भारी कार है। खींचो इसको, खींचो। वाओ, ओ इसमें तो बालू भर गया है, बालू को निकालो, और उसको हम रख देंगे वहीं पर क्योंकि ये जमीन के अंदर गड़ रही है कार। ओ वाओ, ये क्या है? बेबी डॉल एक और है यहाँ पर। वेरी नाइस। चलो बेबी डॉल को हम पहुंचा देंगे। इनके बेबी डॉल, इनके सारे दोस्त हैं ये, और ये है इनका हाउस। वाओ, ओ नो नो नो, ये क्या हुआ? हाउस के पास आ गए बेबी डॉल। वेरी नाइस।